सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू लेट्स ग्रो। DSSB की तरफ से एक इम्पोर्टेंट नोटिस देखने को मिला है जिसमें 802/23 के कैंडिडेट्स जो शॉर्ट हैंड वाले बच्चे हैं उनकी शॉर्ट हैंड और टाइपिंग की डेट को रिलीज़ कर दिया गया है DSSB की तरफ से। आप सभी का किस पोस्ट पर ये कंडक्ट होगा ये भी मेंशन है, किस डेट को होगा, कौन सा डिपार्टमेंट होगा और आपकी जो रिपोर्टिंग टाइम है ये सब इस नोटिस में मेंशन किया हुआ है। और जो बच्चा 802/23 के LDC वाले हैं वो भी अपनी प्रिपरेशन करते रहे क्योंकि आपकी भी टाइपिंग टेस्ट की डेट कभी भी DSSB की तरफ से रिलीज़ की जा सकती है। सो आप भी अपनी टाइपिंग पर फोकस करें और अपनी टाइपिंग के लिए प्रिपेयर रहें। सो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल लेट्स ग्रो को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।